बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। आज हम बनाएंगे ईद स्पेशल में मटन बिरयानी की रेसिपी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मटन बिरयानी बनाने के लिए इधर सबसे पहले मेरे पास मटन है आधा किलो। इसको वॉश करके आधा घंटा पहले रख दिया था। इसका पानी रिमूव हो चुका है अच्छे से। इसको प्रेशर कुकर में शामिल करेंगे और अब हम इसके अंदर 1 टीस्पून भरकर कुटी हुई लाल मिर्चें शामिल कर देंगे और 1 टीस्पून भरकर तकरीबन सब्ज़ लाल मिर्च हम इसके अंदर शामिल कर देंगे। और अब हम इसके अंदर हस्ब ज़ायक़ा नमक शामिल कर देंगे। 1 टीस्पून शामिल कर रहा हूँ, अपने टेस्ट के हिसाब से शामिल कीजिएगा। 1 प्याली के आसपास हम दही शामिल कर देंगे इसके अंदर, इससे जो बहुत ज़्यादा टेस्ट बढ़ेगा। हाफ़ टी स्पून काली मिर्चों का पाउडर, 1 टीस्पून बनकर बिरयानी मसाला हम इसके अंदर शामिल कर देंगे। और इधर मेरे पास है 1 टीस्पून भरकर खुशक धनिया, हाथों की मदद से मसल कर शामिल कर देंगे। बिरयानी मसाला ज़रूर शामिल कीजिएगा, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। और अब हम इसके अंदर ज़ीरा हाफ़ टी स्पून शामिल कर देंगे, ये भी हाथों की मदद से अच्छे से मसल कर हम शामिल कर देंगे। और लहसुन अदरक का पेस्ट है इधर मेरे पास तकरीबन 1 टीस्पून भरकर ये इसके अंदर शामिल कर देंगे। और साथ ही हम इसके अंदर पानी शामिल करेंगे, तकरीबन 1 कप के आसपास पानी शामिल कर देंगे। और अब हम इसके प्रेशर को लगाते हैं। जब सीटी हिलने लग जाए आप लोगों ने टाइम नोट कर लेना है, तकरीबन 10 से 15 मिनट प्रेशर लगाना है, फिर खोल लेंगे। तो मिलते हैं 10-15 मिनट। 10-15 मिनट हो चुके हैं, प्रेशर को मैंने खोल लिया था और ये देखें ज़बरदस्त सा बनकर रेडी हो चुका है। इसके अंदर काफ़ी पानी भी मुकम्मल तौर पर खुश्क हो चुका है। ये मैंने प्याज ब्राउन कर लिए हैं इसी तेल के अंदर। 1 अदद प्याज है, ब्राउन करके रख लिया साइड पे इसी तेल के अंदर। और अब दूसरी साइड पे इधर मैंने चूल्हे के ऊपर खुला बर्तन लिया, इसके अंदर खुला पानी लिया है। इसके अंदर हम 1 टीस्पून नमक या हस्बे ज़ायक़ा आप लोग शामिल कर सकते हैं, मैं 1.5 टीस्पून शामिल किया है। और साथ ही हम इसके अंदर थोड़ी सी काली मिर्चें शामिल कर देंगे साबुत वाली, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है चावलों का। इधर हम लौंग 4 से 5 शामिल कर देंगे, साथ ही 2 तेज़पात शामिल कर देंगे और पानी को पकने का इंतज़ार करेंगे। कुकिंग ऑयल के 2 चम्मच हम इसके अंदर शामिल कर देंगे, इससे चावल हमारे जुड़ेंगे नहीं, बहुत शाइन से आ जाएगी। पानी पकने के लिए रख दिया दूसरी साइड पे। दूसरी साइड पे हम ये कढ़ाई लेंगे, इसके अंदर मैंने प्याज ब्राउन किया था, यही वाले घी के अंदर हम जो प्रेशर कुकर में अपना मटन रेडी किया है वो इसके अंदर शामिल कर देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत ज़बरदस्त रेसिपी है, मज़ेदार रेसिपी है। अगर आप लोग इसी दौरान अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। ये आप लोगों की तरफ से एक इनाम होता है, एक मोहब्बत होती है, एक प्यार होता है। तो अब मटन को हम अच्छे से भून लेंगे घी के अंदर। ये देखें बहुत ज़बरदस्त सा थोड़ा सा पानी का छींटा लगाया मैंने क्योंकि ज़्यादा खुश्क हो चुका था मटन। अब हम इसको अच्छे से भून लेंगे। ये देखें बोटी भी तकरीबन अच्छे से गल चुकी है, देखें माशाल्लाह। अब हम अच्छे से इसकी बुनाई कर लेंगे, इसको थोड़ा सा खुश्क कर लेंगे और फिर मिलते हैं। तो देखें तकरीबन खुश्क हो चुका है। 1 से 2 मिनट और बुनाई करेंगे। जितनी बुनाई करेंगे उतना ही फ्लेवरफुल और टेस्टफुल हमारी मटन बिरयानी बनकर रेडी होगी। 4 से 5 मिनट हमने इसको भून लिया। अब इसका चूल्हा बंद करते हैं, चावलों की तरफ जाते हैं, चावलों को देख लेते हैं। तो देखें पानी हमारा तकरीबन पकने लग चुका है। अब मैंने तकरीबन 15 मिनट पहले चावल भिगो के रख दिए थे, सुपर के बासमती के चावल थे, तकरीबन आधा किलो के आसपास। ये इसके अंदर शामिल कर देंगे, पानी रिमूव कर दिया है और इनको बॉईल करेंगे। इनको आप लोगों ने 99 या 98% बॉईल करना है, बहुत ज़्यादा बॉईल नहीं करना, क्योंकि मुकम्मल बॉईल नहीं करना सॉरी, क्योंकि हमने दम के अंदर भी इनको कुक कर देना है। तकरीबन 98% या 99%, बाकी 1% दम के अंदर हो जाएंगे। तकरीबन 5 से 6 मिनट हो चुके हैं। ये देखें चावल टूट रहा है अच्छे से, बहुत ज़बरदस्त सा हो चुका है। और अब हम इसको रिमूव कर देंगे, चूल्हे से नीचे उतार देंगे। इधर मैंने कढ़ाई को अपनी जो बनकर मटन वाली रखी है, इसको अच्छे से मिक्स करके अब इसको तय लगाते हैं। इधर मैंने एक आधी प्याली दही ली है, इसके अंदर 1 टीस्पून ज़र्दे का कलर फूड कलर हमने शामिल किया है।
इससे बहुत ज़बरदस्त सी लुक आएगी, बहुत ज़बरदस्त सा कलर आएगा बिरयानी को। ये इसके ऊपर शामिल कर देंगे। एक बात याद रखें, ये सिर्फ सारी चीज़ें नीचे शामिल करनी है, ऊपर सिर्फ चावल होते हैं अगर मटन या बीफ की बिरयानी बना रहे हैं। अगर आप लोग चिकन वाली बिरयानी बना रहे हैं, वो तय दर तय लगेगी। मटन बिरयानी ज़्यादातर रेस्टोरेंट में इसी तरह बनाई जाती है। इधर 4 से 5 अदद स्लाइस टमाटर थे, इससे बहुत ज़बरदस्त सी रेसिपी हो जाएगी और हमारी टेस्टफुल बिरयानी बन जाएगी। ये लगा देंगे और इधर ढेर सारा हम फ्राई किया हुआ ब्राउन प्याज है, ये इसके ऊपर शामिल कर देंगे। और अब हम इसके ऊपर शामिल करेंगे ये पुदीना, 2 से 4 छोटी छोटी डंडियाँ काट ली थी मैंने पुदीने की पत्ते की। और ये इमली है 1 टीस्पून भरकर, ये इसके ऊपर शामिल कर देंगे। इससे हमारी बिरयानी बहुत टेस्टफुल बन जाएगी। और अब हम लास्ट पे इसके ऊपर चावल रिमूव कर दिए हैं मैंने, बॉईल करके पानी रिमूव कर दिया है, इनको शामिल करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत ज़बरदस्त रेसिपी है, आप लोग बनाएं, मज़े करें, मज़े करवाएं। वैसे भी ईद के दिन चल रहे हैं, मटन वगैरह हर घर में मौजूद होगा, तो आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ज़बरदस्त रेसिपी है। पुलाव तो बहुत ज़्यादा खाए होंगे, लेकिन मटन बिरयानी है जो, इसकी अलग ही टेस्ट है, अलग ही बात है। इस तरह तय लगा देंगे चावलों की। अब इधर हल्का सा रेड फूड कलर है, 1 चुटकी के आसपास सिर्फ, ताकि अच्छा लगे इसके अंदर आए जब। ये उसके ऊपर इस तरह से कर देंगे, छिड़क देंगे अच्छे से। अब हम 2 टीस्पून हम कुकिंग ऑयल के इसके ऊपर शामिल कर देंगे और 10 मिनट के लिए इनको दम लगाकर छोड़ देंगे। मिलते हैं 10 मिनट के बाद, जब तक के दम कंप्लीट ना हो जाए। तो देखें 10 मिनट हो चुके हैं और माशाल्लाह सुभान अल्लाह, देखें दम भी हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब चावलों को हम मिक्स करेंगे। एक साइड से आप लोगों ने मिक्स करना स्टार्ट करना है, ऐसे नहीं कि चम्मच उठाना है और इसके अंदर चलाना स्टार्ट कर देना है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। माशाल्लाह सुभान अल्लाह, देखें कलर चेक करें आप लोग, माशाल्लाह माशाल्लाह। खुशबुएँ शानदार आ रही हैं, ख़तरनाक सी खुशबुएँ आ रही हैं, मज़ेदार सी खुशबुएँ आ रही हैं। यकीन करें आप तारीफ़ के काबिल बन जाएंगे जब ये बिरयानी बनाएंगे। अब हम डिश आउट करेंगे और आप लोगों को दिखाएंगे कि हमारी ये मटन बिरयानी ज़बरदस्त सी कैसी लग रही है, कितनी टेस्टफुल है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टफुल है। तो देखें इधर मैंने एक प्लेट ली है, इसके अंदर हम एक प्लेटर तैयार करेंगे बिरयानी का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो देखें माशाल्लाह सुभान अल्लाह, देखें मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें, नेमतें और बरकतें। बहुत ज़बरदस्त सी हमारी मटन बिरयानी बनकर रेडी हो चुकी है। सुभान अल्लाह। इसी दौरान अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। वीडियो अच्छी लगी है तो कमेंट में बताया करें कि कैसी लगी है। बेल का आइकन ज़रूर क्लिक किया करें, उससे मेरी हर आने वाली वीडियो आप लोगों को फ्री में देखने को मिल सकेगी। तो देखें दाना दाना चावल का नज़र आ रहा है, बहुत अच्छे से टेंडर हो चुके हैं चावल, अच्छे से गल भी चुके हैं, यानी कि मुकम्मल कुक हो चुके हैं और दाना दाना नज़र आ रहा है, आप लोग देख सकते हैं। ये देखें माशाल्लाह। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।